अरे ये क्या चॉकलेट? अरे रुको, अभी सबको बचाता हैं? मेरी चॉकलेट को किसने हाथ लगाया? रुको मैं अभी बताता हूँ। रुक तेरी तो। अरे खा गया पूरी को। अभी भागती हूँ, भाग। रुको मैं इसके अंदर छुप जाती हूँ। अरे कहीं पकड़ मेरा। इसके अंदर तो नहीं है। अरे नहीं शायद उधर है। अब देखो मैं क्या करती हूँ। ये रही 3 बोतल और अभी इन्हें लेके जाती हूँ। जल्दी से यहाँ पे ओरियो बिस्किट निकाल देती हूँ। आप तुम लोग लाइक और सब्सक्राइब कर दो, तब तक मैं तुम लोग देखना कि मैं क्या बनाती हूँ। यहाँ भी नहीं है, यहाँ भी नहीं है। छोड़ो यार, रहने दो। ये बन के तैयार हो गई तीनों चॉकलेट्स। अरे आ गया। अरे कहीं पकड़ी नहीं जाऊँ। अरे वाह, ये तो बहुत ही मजेदार है, मजा ही आ गया।